गुड मॉर्निंग, नमस्ते नेचर, जय भारत। ये नज़ारा जो आप शानदार देख रहे हैं, ये कंचनजंगा की पहाड़ियाँ हैं जो होटल स्टेलिंग रिसोर्ट में जहाँ हम लोग रुके हैं, वहाँ से ये बिल्कुल क्लियर नज़ारा, बहुत ही साफ नज़र आ रहा है। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है, इसका आनंद लीजिए। जो लोग यहाँ रिसोर्ट में मौजूद हैं वो आके इस व्यू का स्टेलिंग रिसोर्ट से नज़ारा ले सकते हैं। बहुत ही शानदार व्यू है, बहुत मज़ा आने वाला है।